तो मेरी कविता का शीर्षक है महंगाई। महंगाई की मार है, चारों ओर हाहाकार है, पर चेहरे पर प्लास्टिक की मुस्कान, आखिर मिडिल क्लास परिवार है। रोता क्यों है तू ए मध्य वर्ग, तुझे तो आदत है पिसने की, बड़ी बड़ी उम्मीदों के पीछे उम्र भर घिसने की। वो जो दिला रहे थे अच्छे दिनों की मीठी सी उम्मीद, वो आज ऊंचे महलों में खुद को कर रहे हैं शाद। आम आदमी की थाली से दाल गायब हो गई, पर विज्ञापनों में विकास अभी भी दिख रहा जिंदाबाद है। कभी सोचा था कि 4 ईंटें जोड़कर एक घर बनाएंगे, बुढ़ापे की लाठी को एक छत का साया दिलाएंगे, पर अब तो ईंट पत्थर भी सोने के भाव बिकते हैं। मिडिल क्लास के सपने बस अब कागजों पर ही टिकते हैं। अमीर की कोठियों की दीवारें और ऊंची हो गई हैं और हमारी छतें महंगाई की बारिश में चू रही हैं। स्कूल की किताबों वाला गणित तो फिर भी आसान था कि माना x की वैल्यू इतनी है, वहां तो समाधान था। पर असल जिंदगी की इक्वेशन ने सबको पछाड़ दिया। महंगाई के इस दैत्य ने हर बजट को फाड़ दिया। अब बाजार में एक नई गणित का शोर है, अमीर की तरक्की है, गरीब की ओर जोर है। एक नई इक्वेशन लिखी जा रही है बाजार में, a इज इक्वल टू क्यूब इज इक्वल टू मध्य परिवार, जहां a मतलब आफत और 3 मतलब 3 गुना मार। कड़वा सच यही है कि अजीब विडंबना है इस चमकते हुए दौर की, कि किसी की भूख नहीं मिटती, किसी को प्यास और की। उच्च वर्ग सिर पर सत्ता और दौलत का सेहरा बांधे फिरता है, अपने मुनाफों के लिए वो हर रोज नए जाल बुनता रहता है, और मध्य वर्ग वो अपनी टूटी हुई चप्पलों और अधूरी ख्वाहिशों के बीच कांधे पर अपनी ही उम्मीदों का कफन लिए फिरता है। मेरी एक दूसरी कविता है, आधे सच की पूरी कीमत। दरबार सजा था न्याय का, पर नियत में खोट था। सत्य खड़ा था मौन, वहां पर झूठ का भारी शोर था। चापलूसों की टोली ने सुर में सुर मिलाया था, राजा की झूठी शान को सच से ऊंचा उठाया था। मंत्री बोला, इसने महाराज की काबिलियत पर वार किया। दरबारी बोला, इसने तो आपकी गरिमा को तार तार किया। बिना सुने बिना ऊंचे राजा ने फरमान सुना डाला, जो मुझ पर उंगली उठाए उसे काल कोठरी के हवाले कर दो। तब बंदी की आंखों में एक तेज निराला उभरा था, वो डरा नहीं उस सत्ता से जिसका न्याय ही अधूरा था। बोला, जहां राजा ही कानों का कच्चा और बुद्धि का दास हो, वहां आजादी से बेहतर है कि सलाखों के पीछे मेरा वास हो। कसमसाती थी वो बेड़ियां भी उस सच की ताकत देखकर, मुरझा गए थे फूल दरबार के उस बागी की हिमाकत देखकर। बोला, कलम मेरी अब भी लिखेगी, तुम भले ही हाथ बांध लो, सच का सूरज तो उगेगा ही, तुम चाहे जितनी रात बांध लो।